क्या आप भी परेशान हैं बदलते हुए मौसम से नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू और बुखार होने की वजह से और दवाइयों और डॉक्टरों के पास जा के आप थक गए हैं? तो अब आपको जाने की ज़रूरत कहीं भी नहीं है। आपने घर में मौजूद 4 चीज़ों से ऐसा एक कावा बनाना है जो आपको फ़ौरन ठीक कर देगा। आपने करना क्या है, 1 गिलास पानी लेना है, उसके अंदर 3 अदद न्याज़बो के पत्ते, 1 खाने का चम्मच अदरक कुटी हुई, थोड़ी-सी आपने लेनी है दालचीनी पाउडर लेना है और थोड़ी से ही आपने चाय पत्ती लेनी है। इन सब चीज़ों को 5 मिनट के लिए उबाल लेना है और तीनों टाइम लेना है और आप देखिएगा बगैर दवाई खाए हुए, बगैर डॉक्टरों की फ़ीस पे किए हुए आप कितनी जल्दी ठीक होते हो और आइंदा आने वाले मौसम के असरात से भी बचे रहते हैं। बहुत ज़बरदस्त ये कावा है, बहुत इफ़ेक्टिव है, लाज़मी ट्राई कीजिएगा और आप इसके रिज़ल्ट भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि आपने कितनी जल्दी इस कावे से अपना बुखार, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी को दूर किया है।